आज इस वीडियो में करेंगे रिव्यू सैमसंग का 7 किलो सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का। देखेंगे 2026 का लेटेस्ट मॉडल का वॉशिंग मशीन आया है। सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जो कि वारंटी देखेंगे 5 ईयर वारंटी ऑन वॉश मोटर। 5 स्टार का रेटिंग है जो कि काफ़ी अच्छी रेटिंग होती है 5 स्टार। देखेंगे अंदर का स्पेस, काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जा रहा है 7 किलो का वॉशिंग मशीन में। सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। यहाँ पर मिल जा रहा है कपड़े को सुखाने के लिए, ये मिल जा रहा है कपड़े को धोने वाला। यहाँ पर मिल जा रहा है, सबका अलग अलग काम है जो कि एक कपड़े को धोने के लिए, एक स्ट्रॉन्ग नॉर्मल सेलेक्ट करने के लिए, एक पानी को ड्रेन गिराने के लिए, एक कपड़े को सुखाने के लिए। यहाँ पर मिलेगा 7 किलो कैपेसिटी। यहाँ पर मिलेगा सैमसंग की ब्रांडिंग, 5 ईयर की वारंटी है जो कि काफ़ी मजबूत आती है सैमसंग के वॉशिंग मशीन। देखेंगे ये ब्राउन और वाइट कलर में आएगा जो कि काफ़ी अच्छा कलर होता है, जो कि काफ़ी लोगों की चॉइस होती है। एक कलर जो कि सबसे ज़्यादा बिकने वाली वॉशिंग मशीन 7 किलो का होती है जो कि सैमसंग का है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर और सब्सक्राइब।